हेलो गाइस, वेलकम टू बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हो आप लोगों में बताओ, ठीक ठाक हुआ गाइस। आप देख सकते हो मेरे पीछे मैं पूरा घूम रहा हूँ, देख सकते हो आप। आप पीछे देखो गाइस मेरे। बहुत ही ज़बरदस्त मौसम हो चुका है दिल्ली के अंदर। डेली बारिश हो रही है और यहाँ पे गाइस, यहाँ तो पानी नहीं भरा हुआ है, पर दिल्ली के अंदर बहुत ज़्यादा कहीं कहीं पानी पूरा भर चुका है। यहाँ पे जो आप देख सकते हो पूरा सूखा पड़ा है। ये देखो आप, यहाँ पे पानी इतना नहीं भरता है।